दोस्तों, जब हम छोटे होते हैं तो हमें नहीं मालूम होता कि क्या खाना है क्या नहीं। हमारे माँ बाप हम पर नजर रखते हैं, लेकिन जब बड़े होते हैं तब धीरे धीरे सब पता चल जाता है कि हमें खाने की चीजें खाना है, गंदी चीजें या कचरा नहीं। लेकिन जानवरों को ये समझ नहीं होती। वो कभी कभी खाने की लालच में कुछ ऐसी ऐसी चीजें खा लेते हैं जो नहीं खानी चाहिए। और आज की वीडियो में हम आपको ऐसी ही कुछ स्टोरीज के बारे में बताने वाले हैं जब एनिमल के पेट से अजीब अजीब सी चीजें निकाली गई। तो शुरू करते हैं वायरल फैक्ट हिंदी का एक और कमाल का एपिसोड, जिसका टाइटल है वियर्ड थिंग्स एवर फाउंड इनसाइड एनिमल। नंबर 1, 3 टर्टल इन अ क्रोकोडाइल स्टोमक। दोस्तों, मगरमच्छ अपने शिकारी नेचर के लिए जाना जाता है। ये छोटे मोटे जानवरों को तो खाता ही है, लेकिन जब इसे मौका लगे तो इंसानों को भी खाने से पीछे नहीं हटता है। तो इसके लिए छोटे कछुओं को खाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन कभी कभी कुछ अजीब चीजें हो जाती हैं, जैसे कि इस क्रोकोडाइल के साथ हुआ। ये वीडियो वाइल्डनेस लाइव चैनल वालों ने यूट्यूब पर अपलोड किया और इस वीडियो को करीब 4 करोड़ लोगों ने देखा। इस वीडियो में कुछ लोग मगरमच्छ को खाने के लिए उसे पकड़ते हैं और जब उसके पेट को काटते हैं तब उसके पेट के अंदर 3 कछुए निकलते हैं, जिसमें से 2 तो एकदम सही थे, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो, और एक की हालत थोड़ा नाजुक थी। आमतौर पर यह अपने शिकार को चबा के खाता है, लेकिन कछुए के मामले में ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि कछुए का ऊपरी हिस्सा काफी ज्यादा मजबूत होता है। और शायद यही वजह थी कि ये कछुए इसके पेट में जाने के बाद भी अभी तक जिंदा थे। बाद में उन कछुओं को पानी में छोड़ दिया गया और वो सही सलामत थे। दोस्तों, वैसे कुत्ते तो इंसानों के सबसे पसंदीदा जानवरों में से एक हैं और इंडिया में ज्यादातर पेट पसंद करने वालों में हर एक तीसरा इंसान डॉग को पालने की बात करता है, क्योंकि इन्हें ट्रेन करना काफी आसान होता है। लेकिन कुछ कुछ ब्रीड्स ऐसी होती हैं जो खाने पीने में काफी एक्साइटेड होती हैं और काफी एक्साइटमेंट में ये कभी भी कुछ भी खा जाते हैं, जैसे कि इस डॉग के साथ हुआ। ये डॉग 2 दिन से लगातार उल्टी कर रहा था। इसकी हालत देख ऑनर ने इसे डॉक्टर के यहाँ ले जाने का फैसला किया और जब डॉक्टर को दिखाया और एक्सरे सामने आया तो नजारा काफी भयंकर था, क्योंकि इस कुत्ते के पेट के अंदर एक साबुत बल्ब था जो अगर थोड़ा सा भी टूट जाता या क्रैक हो जाता तो शायद इसकी जान चली जाती। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। शायद ये इसे खाने की चीज समझकर खा गया होगा, लेकिन बाद में ऑपरेशन के थ्रू इसके बल्ब को पेट से निकाल दिया गया और कुछ हफ्तों के बाद ये एकदम खेलने कूदने लगा। कॉइन्स इन अ टर्टल स्टोमक। दोस्तों, थाईलैंड में सिक्का पानी में डालना अच्छा माना जाता है। कहते हैं ऐसा करने से लोगों की हर विश पूरी हो जाती है, लेकिन ये कछुए के लिए बहुत बुरा साबित हुआ, क्योंकि ये 25 साल का कछुआ, जिसे लोग पिगी बैंक भी कहते थे, जो इन कॉइन्स को खा जाता था और मार्च 2017 तक करीबी 1000 सिक्के खा चुका था। और जब इसकी सर्जरी हुई तो वो काफी खतरनाक थी, जो करीब 7 घंटे तक चली और इसमें करीब 960 सिक्के इसके पेट से निकाले गए, जो खून से लथपथ थे, जिसकी वजह से इसको ब्लड पॉइजनिंग भी हो गई थी। ये काफी समय तक थाईलैंड की यूनिवर्सिटी में एडमिट था, लेकिन दूसरी सर्जरी के बाद ये कोमा में चला गया और उसके बाद फिर कभी नहीं उठा। और इसकी मौत की खबर सुनते ही वो डॉक्टर फूट फूट कर रोया जिसने इसका ऑपरेशन किया था। उसका मानना था कि इंसानों की बेवकूफ़ी की वजह से ये जानवर मर रहे हैं। आपका क्या मानना है? आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। 43 सॉक्स इनसाइड द डॉग। दोस्तों, वैसे भी अपने शॉक्स को घर में यहाँ वहाँ फेंकना एक अच्छा आइडिया नहीं होता है और कभी कभी ये काफी भारी पड़ जाता है, जैसे इस फैमिली में हुआ। उन्होंने नोटिस किया कि इनका 3 साल का डॉग वोमिटिंग करने की कोशिश कर रहा है और उसकी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं है। इसलिए उन्होंने इसे डॉक्टर को दिखाया और एक्सरे देखकर डॉक्टर भी घबरा गई, क्योंकि इसके पेट में काफी सारा कुछ भरा हुआ था। और कमाल की बात तो ये है कि इस डॉगी के ऑनर के करीब 44 सॉक्स गायब हो गए थे और उसने नोटिस तक नहीं किया। एनीवे, जब उसका ऑपरेशन हुआ तब पता चला कि उसके पेट में करीब 43 सॉक्स हैं और सेफली उनको निकाला गया। अब वह डॉग एकदम ठीक है। ट्रैश इनसाइड व्हेल। दोस्तों, कचरा फेंकना और पॉल्यूशन करना इंसानों की सबसे बुरी आदत है और ये कचरा हर जगह फैलाते हैं, चाहे पानी हो, सड़क हो या फिर जंगल। और हमारी इसी खराब आदत की सजा धरती पर मौजूद जानवर भुगत रहे हैं। इंडोनेशिया की बीच पर मिली ये व्हेल इसका जीता जागता उदाहरण है कि इंसानों ने किस तरह पृथ्वी को कचरे से भर दिया है, क्योंकि इसके पेट से करीब 14 पाउंड से अधिक प्लास्टिक का कचरा निकला, जो किसी व्हेल जैसे विशाल जानवर को मारने के लिए काफी है। इंडोनेशिया के कपोडा आइलैंड में इस हालत में मिली ये व्हेल के पेट से करीब 115 प्लास्टिक कप्स, 25 बैग और न जाने कितना कचरा मिला। और ये इंसानों के लिए शर्मिंदा होने वाली बात है और ये कोई पहली घटना नहीं है। इससे पहले भी थाईलैंड के बीच में एक व्हेल मरी हुई मिली, जिसके अंदर करीब 80 पीस प्लास्टिक का कचरा मिला था और इसी वजह से शायद इन व्हेलों की जान गई। और 2015 की एक रिपोर्ट के अनुसार समुद्र में 60% प्लास्टिक का कचरा सिर्फ थाईलैंड,
वियतनाम, चाइना, इंडोनेशिया और फिलीपीन देश फैलाते हैं। इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट इन अ स्नेक। दोस्तों, अजगर सांप वैसे भी हर चीज खाने में सक्षम होता है, लेकिन सिर्फ खाना नहीं, कभी कभी ये अलग अलग चीजें भी खा लेता है। जैसे कि इस अजगर को देखिए, जिसका नेम है हुडीनी। इसका पेट काफी दिनों से सूजा था। जब इसके मालिक ने ये बात नोटिस की, तब उसे डॉक्टर के पास लेके गया। एक्सरे हुआ तो उसके पेट में एक पूरा इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट निकला, जो सांप वायर की सर्किट बोर्ड के साथ निकल गया था। उसके मालिक ने बताया कि वो ब्लैंकेट उन्होंने उसे सर्दी से बचाने के लिए रखा था, लेकिन वो उसको खा गया। बाद में उसकी सर्जरी करके डॉक्टर्स द्वारा उसे निकाला गया। डॉक्टर्स के अनुसार सर्जरी करने में करीब 7 इंच का कट लगाना पड़ा और उसके बचने के चांस भी बेहद कम थे, लेकिन वो बच गया। किचन नाइफ इन अ पपी। यूके में रहने वाली इस महिला ने अपने पपी का नाम बदलकर मैसी से लकी रख दिया था, और उसकी वजह थी कि एक 8 इंच की नाइफ वो जो निकल जाने के बाद भी जिंदा बच गया था। अब ये नहीं पता उसने वो नाइफ खाया कैसे, लेकिन जब वो घर में बहुत अजीब तरह की आवाज़ें निकाल रहा था, तब उसके ऑनर को थोड़ा सा शक हुआ और वो अगले ही दिन उसे डॉक्टर के पास लेके गई। और वहाँ पर पता चला कि उस डॉग ने उनके किचन में यूज़ होने वाली करीब 8 इंच की नाइफ को निगल लिया है। वो तो अच्छा हुआ कि इसकी कोई बॉडी ऑर्गन कटा नहीं। फिर बाद में सर्जरी के बाद उसके पेट के अंदर से इस नाइफ को निकाल दिया गया। डॉक्टर ने कहा डॉग्स के पेट के अंदर अलग अलग चीजें मिलना कोई बड़ी बात नहीं है। इससे पहले भी वो एक डॉग के पेट से गोल्फ बॉल और एक पेट से क्रिसमस डेकोरेशन का सामान निकाल चुकी हैं, लेकिन किसी जानवर के पेट से चाकू मिलना सच में डेंजरस है। बॉल ऑफ एयर इन अ कैट। दोस्तों, बिल्ली एक छोटा एनिमल है, जिसका मतलब ये नहीं कि ये कुछ भी खाने के बाद सफर नहीं करती। जब ये 8 साल की बिल्ली कुछ खा पी नहीं रही थी, तब इसके मालिक ने इसे डॉक्टर के पास लेके गए। तब इन्हें पता चला कि इसके पेट के अंदर 2 क्रिकेट बॉल के बराबर बालों की बॉल थी। फिर उसका ऑपरेशन करके इन्हें निकाला गया। उन बालों की बॉल ने इसका पेट का सारा एरिया कवर करके रखा था। इसी की वजह से ये कुछ भी खा पी नहीं रही थी, और डॉक्टर्स ने बताया कि ये हेयर बॉल अब तक का सबसे बड़ा हेयर बॉल है जो इतना बड़ा था। 187 पाउंड प्लास्टिक इन अ बुल। दोस्तों, हमारे भारत में 2 सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। पहली ये कि गाय या बैलों को पालने वाले लोग ज्यादातर ऐसे ही आवारा इन्हें छोड़ देते हैं। वो क्या खा रहे हैं क्या नहीं, उससे इन्हें कोई मतलब नहीं होता। और दूसरी प्रॉब्लम है प्लास्टिक और कचरा, और इन दोनों ही प्रॉब्लम का सामना ज्यादातर जानवर कर रहे हैं। लेकिन नंदी नाम का ये बैल कुछ ज्यादा ही सफर कर रहा था, क्योंकि इसके पेट में कचरा जो भरा हुआ था, इस कचरे की वजह से इसके पैरों में बहुत वजन पड़ता और वह चल भी नहीं पा रहा था, और पेट भी काफी सूज गया था। फिर एनिमल रेस्क्यू की टीम के द्वारा इसका इलाज कराया गया, और करीब 2.5 घंटे के ऑपरेशन के बाद इसके पेट से करीब 90 किलो कचरा निकाला गया, जिसमें लोहे की स्क्रू, ग्लास, नट बोल्ट, चाकू और प्लास्टिक के कई सारे आइटम्स निकले। आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि 90 किलो कचरा पेट से निकलना कितनी बड़ी बात है। लेकिन खुशी की बात तो ये है कि एनिमल रेस्क्यू वालों ने इसका ख्याल रखा और अब वो बिल्कुल ठीक है। दोस्तों, सांप वाले पिछले टॉपिक को देख के तो आपको समझ आ गया होगा कि सांप खाने पीने में बिल्कुल भी स्मार्ट नहीं होते। इस बार ये सांप अपने ऑनर का चिमटा खा गया। अब ये नहीं पता कि उसने ये खाया किस तरह, लेकिन वो एक जगह पर फ्रीज पड़ा हुआ था। इसी अजीब चीज को देखकर उसके ऑनर ने उसे डॉक्टर के यहाँ ले जाके उसका एक्सरे कराया, तो रिजल्ट कुछ ऐसा था। फिर बाद में करीब 2-3 घंटे की सर्जरी के बाद उसके पेट से चिमटे को निकाल दिया गया। सर्जरी करके वक्त डॉक्टर को पता चला कि चिमटे की वजह से उसके इंटरनल ऑर्गन्स भी डैमेज हुए हैं, तो बाद में फिर उसका भी इलाज हुआ और डॉक्टर को इस केस में भी कामयाबी हासिल हुई। तो दोस्तों, अब वक्त है आपसे विदा लेने का। कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी, और अगर चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।